व्हाट्सअप एवरीबॉडी, कैसे हो आप लोग। हम करने वाला है आज अपनी MT-15 का साउंड सेंस। तो आप लोग देखना इस वीडियो को, स्टॉक में कैसा साउंड सेंस करते हैं। Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight. गाइस, हमें इसको मॉडिफाई करने के लिए सिर्फ हमें एक इसका ज़रूरत होगा, और ये इसका ये नाच खुलने के लिए 4 नंबर का एलंगी और ये कटर चाहिएगा। मैंने पहले खुल लिया था गाइस, तो आप लोग को दिखाने के लिए ये नट वापस लगाया था मैंने। ये 2 नट और एक और है। देखने में ये ऐसा है। हम इसको थोड़ा सा इतना तक काटेगा, तो आप लोग देखते रहना। इसको रखते हैं साइड में। आप लोग देख सकते हैं देखने में कैसा लग रहा है ये। तो अभी साउंड आप लोग देखना, ज़्यादा नहीं काटा मैं, थोड़ा सा ही काटा, और भी काट सकता था, बाकी है अभी। साउंड सुना तो मैं कैसा है। आप लोग देख चुका है इसका साउंड कैसा बन गया है। ज़्यादा लाउड भी नहीं, थोड़ा सा ही सेंस हुआ है। आज के लिए इतना ही गाइस। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस। थैंक्स फॉर वाचिंग, बाय बाय गाइस।